हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। ये देखिए कूलर का वाटर पंप है। ये देखिए कैसे चल रहा है। इसे हम चेक कर रहे हैं पानी भर के तसले में। ये देखिए पानी किस तरीक़ा से उठा रहा है। बहुत अच्छा पानी उठा रहा है क्योंकि ये इन्वर्टर से चल रहा है। थोड़ा स्लो चल रहा है और बिजली से चलेगा तो बहुत तेज़ी से चलेगा क्योंकि हमारा इन्वर्टर है 200 वाट का, इसीलिए स्लो चल रहा है। ये देखिए, और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।